ट्रेनों में एसी बंद होने की शिकायत पर बोगियों में नए एसी प्लांट लगाने का काम शुरू कर दिया गया है और इसी पर तफसीलात जानेंगे वहीद गुज्जर से। जी वहीद, क्या अपडेट्स हैं? जी देखिए, ट्रेन मुसाफिरों की काफी ज्यादा ये शिकायत थी कि रेलवे के जो बोगियों में एसी हैं वो काफी ज्यादा बंद मिलते थे, जिससे गर्मी और हफ्त से मुसाफिरों का बुरा हाल हो जाता था, जिस पर वफाकी वजीर रेलवे जो है उन्होंने जो है इस हवाले से छापे भी मारे। अब बताया जा रहा है कि ट्रेनों में एसी बंद होने की शिकायत पर बोगियों में नए एसी प्लांट लगाने का काम शुरू कर दिया गया है। जरा ये भी बताते हैं कि 73 करोड़ रुपए की लागत से 102 बोगियों में नए एसी प्लांट लगाए जा रहे हैं। 21 बोगियों में नए एसी प्लांट लगाने के बाद इनको सिस्टम में शामिल कर दिया जाएगा, और जबकि आइंदा चंद रोज में बताया जा रहा है कि मजीद 8 बोगियों में एसी प्लांट भी लगा दिए जाएंगे। और इस तमाम प्रोजेक्ट की जो निगरानी है वफाकी वजीर रेलवे जो है वो खुद कर रहे हैं। जी तफसीलात बता रहे थे वहीद गुज्जर, आपका शुक्रिया।